الحمد لله الملك الحق المبين خاسم الجبارين مدرك الحاربين رب الشهداء والصديقين ثم الصلاة والسلام على رسول الله النبي الأمين سيدنا المعيد بشيرنا المشدد نذيرنا المجدد محمودنا الأحمد أبي القاسم محمد اللهم صل على محمد وعلى محمد وأجل فرجه وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين الذين ذهب الله عنهم الرجس أهل البيت ويطهرهم تطهيرا اللهم صل على محمد وآل محمد وأجل فرجهم سيما بقية الله في الأرضين لعنة الله على أعدائهم أجمعين بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل وسلم وزد وبارك على صاحب دعوة النبوية والصولة الحيدرية والعصمة الفاطمية والحلم الحسنية والشجاعة الحسينية والعبادة السجادية والمعاصر الباقرية والآثار الجعفرية والعلوم الكاظمية والحجة الرضوية والجود التقوية والنقابة الناقبية والحيبة الأسكرية لقائم بلا حاك اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم سب ساتھ مل کے امام سبحانہ کی سلامتی کی دعا پڑھیں گے بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہم کل ولیک الحجت ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا اللهم صل على محمد وآل محمد وأجل فرجهم أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في كتابه المجيد وفرقان الحميد وقوله الحق بسم الله الرحمن الرحيم ولقد ذرأنا لجهنم كثيرا من الجن والإنس لهم قلوب لا يفقهون بها لهم أعين لا يبصرون بها لهم آذان لا يسمعون بها أولئك كالأنعام بل هم أضل أولئك هم الغافلون فقد قال إمام جعفر صادق عليه الصلاة والسلام صل على محمد وآل محمد وأجل بسم اللہ الرحمن الرحیم فمن عرف فاطمت حق معرفتها فمن ادرک لیلت القدر فانما سمیت فاطمت لانک خلق فتم عن معرفتها حاضرین مجلس السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ میرے عزیز مائیں بہنیں قرآن مجید سورہ اعراف کی 179 نمبر کی آیت 179 نمبر کی آیت کو میں نے ثنا کلام کے طور پہ تلاوت کرنے کا شرف حاصل کیا ہے پروردگار عالم سورہ اعراف کی 179 نمبر کی آیت میں ارشاد فرماتا ہے کہ اکثریت جنات اور انسان کی جن کے لیے ہم نے جہنم کی آگ کو پیدا کیا ہے یہ وہ لوگ ہیں کہ جن کو خدا نے دل دیا ہے لیکن لا یفقہون بہا وہ سمجھتے نہیں ہیں لہم اعین لا یبصرون بہا ہم نے ان کو آنکھیں دی ہے لیکن وہ دیکھتے نہیں ہیں لہم آذان لا یسمعون بہا ہم نے ان کو کان دیے ہیں لیکن وہ سنتے نہیں ہیں پھر قرآن کہتا ہے کہ اولئک کل انعام یہ وہ لوگ ہیں جو جانوروں کی طرح سے ہیں بل ہم اضل بلکہ جانوروں سے بھی زیادہ گمراہ ہے اولئک ہم الغافلون یہ وہ لوگ ہیں جو غفلت میں پڑے ہوئے ہیں یقیناً میری عزیز مائیں بہنیں ایک ہوتا ہے ظاہری زندگی ایک ہے دل کی زندگی
ظاہری زندگی سے زیادہ انسان نے انسان کے لیے قرآن نے دل کی زندگی پر زیادہ توجہ دینے کے لیے کہا ہے. اور جب انسان کا دل زندہ ہوتا ہے تو انسان اپنی آخرت کو سمجھ سکتا ہے, اپنے پیدائش کے مقصد کو سمجھ سکتا ہے. جب انسان کا دل مر جاتا ہے تو یہ مردہ دل کی وجہ سے کئی زیادہ نقصانات جو ہے وہ انسان کی زندگی میں ہوتے ہیں. اب سوال یہ ہے کہ کیسے پتا چلے کہ دل مر گیا ہے, آیا مردہ دل کی کوئی نشانی بھی ہے؟ تو حدیثوں میں اس کی نشانیاں بھی بتائی گئی ہے. اصل میں دل مردہ کب ہو جاتے ہیں اس کی وجوہات پر ہماری گفتگو ہو رہی ہے کہ اللہ کے رسول کہتے ہیں کہ 10 اسباب ہے, 10 وجہ ہے, 10 ریزن ہے جس کی وجہ سے انسان کے دل مر جایا کرتے ہیں. اور روزانہ ایک ایک سبب پہ ہم گفتگو کر رہے ہیں. اللہ کے رسول کہتے ہیں کہ سب سے پہلی وجہ دل کو مردہ بنانے والی یہ ہے کہ تم نے اللہ کی معرفت تو حاصل کی لیکن اللہ کی اطاعت نہیں کی. جب بندہ اللہ کی معرفت حاصل کرے اور اطاعت کی منزل پہ نہ آئے تو اس کا دل مر جایا کرتا ہے. پھر اللہ کے رسول نے کہا کہ دوسری وجہ دلوں کو مردہ بنانے والی, تم نے قرآن کی تلاوت تو کی لیکن قرآن کی باتوں پر تم نے عمل نہیں کیا. جب انسان قرآن کی باتوں پر عمل نہ کرے تو اس کا دل مر جایا کرتا ہے. اللہ کے رسول نے کہا دل کو مردہ بنانے والی تیسری وجہ, تیسرا ریزن, تیسری علت یا تیسرا سبب یہ ہے کہ تم لوگوں نے رسول سے محبت کا دعویٰ تو کیا لیکن آل رسول سے تم نے دشمنی رکھی. جب آل رسول سے انسان دشمنی کرے تو اس کا دل مر جایا کرتا ہے. اللہ کے رسول نے کہا کہ چوتھی وجہ, چوتھی علت دل کو مردہ بنانے والی, چوتھی وجہ یہ ہے کہ تم نے شیطان سے دشمنی کا دعویٰ تو کیا لیکن آمدن تم شیطان کے راستے پر چلے, جان بوجھ کے تم شیطان کے راستے پر چلے. ایسا نہیں تھا کہ تمہیں نہیں پتا تھا یہ راستہ تمہیں شیطان کی طرف لے کے جائے گا, بلکہ جان بوجھ کے تم شیطان کے راستے پر چلے تو تمہارے دل مردہ ہو گئے. اور پانچویں وجہ دل کو مردہ بنانے والی, اللہ کے رسول کہتے کہ تم نے جنت سے دوستی کا دعویٰ تو کیا لیکن تم خود اپنے آپ کو جنت کے راستے پر نہیں چلایا. اور میری عزیز ماں بہنیں, کل ہماری گفتگو جنت کے متعلق جو ہے وہ ہو چکی. جتنا بھی وقت تھا ہم نے شفیع روض جزا, شہزادی کونین جو قیامت کے دن ہماری شفاعت کرے گی, اور انشاءاللہ بی بی کی شفاعت دنیا میں بھی ہے آخرت میں بھی ہے, بشرط یہ کہ ہم بی بی کے شیعہ بن جائے, بی بی کے محب ہے تو بی بی کی سیرت پہ چلنے کی کوشش کرے. آئیے میری عزیز ماں بہنیں, آج چھٹی وجہ دل کو مردہ بنانے والی. اللہ کے رسول کہتے ہیں کہ دل کو مردہ بنانے والی چھٹی وجہ یہ ہے کہ تم نے جہنم سے دشمنی یا جہنم سے دوری کا دعویٰ تو کیا, تم جہنم کو پسند نہیں کرتے, یہ تو تم نے کہا اپنی زبان سے. کل ہی میں نے کہا تھا کہ گنہگار بھی چاہتا ہے کہ مجھے جنت مل جائے. نماز قضا کرنے والا بھی یہ نہیں کہتا کہ خدا ٹھیک ہے مجھے جہنم میں ڈال دے, میں اتنا گنہگار ہی ہوں, میں اتنی گنہگار ہی ہوں. یہاں پہ چھٹی وجہ دل کو مردہ بنانے والی, اللہ کے رسول کہتے ہیں تم نے جہنم سے دوری کا دعویٰ تو کیا, تم جہنم سے نفرت کرتے ہو تم نے دعویٰ تو کیا لیکن تم نے اپنے جسم کو خود جہنم کی آگ میں ڈال دیا. خود جسم کو جہنم کی آگ میں ڈال دینا یعنی کیا؟ اللہ کے رسول کہتے کہ یہ گناہوں کی آگ ہے, جو تم گناہ کرتے ہو یہ گناہ تمہیں جہنم کی آگ تک لے کے جاتے. اصل میں یہ گناہ ہے جو تمہیں جہنم کی آگ کی طرف لے کے جاتے. لیکن یہ جو انسان گناہ کرتا ہے کبھی یہ نہیں سوچتا کہ یہ گناہ مجھے کہاں لے کے جا رہا ہے. اسی لیے امام رضا کیا کہتے, اگر تم چاہتے ہو جنت تک چلے جاؤ, اگر تم چاہتے ہو کہ اپنے آپ کو جہنم سے دور رکھو, تو امام رضا نے 2 جملوں میں اس کا فلسفہ بیان کر دیا. ایک چھوٹی سی حدیث اور امام نے 2 جملوں میں کہا کہ جنت جو ہے وہ مشکلات میں گری ہوئی ہے اور جہنم جو ہے وہ خواہشات میں گری ہوئی ہے. اب انسان دیکھے, خود تو خواہشات کی پیروی کرتا ہے پھر کہتا ہے کہ مجھے جہنم میں نہیں جانا. جنت جو ہے وہ
मुश्किलात में गिरी, उसे सब्र करना पड़ेगा। और किस किस चीज पे सब्र करना पड़ेगा? अमीरुल मोमिनीन कहते हैं, सब्र यानी खाली मुसीबत पर सब्र नहीं है, सब्र की तीन किस्म है, सब्र इन द मासियत, सब्र इन द गुर्बत और सब्र इन द इताअत। अल्लाह की इताअत में भी तुम्हें सब्र करना पड़ेगा, गुनाहों के मुकाबले में भी तुम्हें सब्र करना पड़ेगा, और मुश्किलात में भी सब्र। और सबसे बुलंद तरीन दरजा, इन्नल्लाह मअस्साबिरीन, खुदा कहता है मैं सब्र करने वालों के साथ हूँ। ये कौन सा सब्र है? मुश्किलात में सब्र करना यकीनन एक बहुत बड़ा काम है, तकलीफ परेशानियां मुसीबतें, लेकिन सबसे ज्यादा अजर व सवाब सब्र इन द मासियत, गुनाहों के मुकाबले में इंसान अपने आप को रोके। इसलिए कि कुरान भी कहता है कि जन्नत उसी के लिए, व अम्मा मन खाफा मकामा रब्बही व नहा नफ्सा अनिल हवा फइन्नल जन्नत हियल मावा। जन्नत सबके लिए नहीं है, अगर अपने आप को जन्नत में पहुंचाना चाहते हो, जहन्नम से दूर रखना चाहते हो, तो कुरान ने बता दिया कि व अम्मा मन खाफा मकामा रब्बही, जो अपने रब के मकाम का खौफ अपने दिल में रखेगा, व नहा नफ्सा अनिल हवा, अपने नफ्स को हवा व हवस से रोकेगा, वही जन्नती है। और इंसान अपने जिस्म को जहन्नम की आग तरफ किस तरह से लेके जाता है, ये शैतान का सबसे बड़ा वसवसा। और आज अपने आप को जहन्नम से बचाना और जहन्नम से बचाने के साथ साथ बीबी जहरा के सदके में अपने आप को जन्नत तक हम कैसे लेके जाए? दास्तान हाय परागंदा में आयतुल्ला दस्तगैर शिराजी ये बयान करते, कहते हैं कि अल्लाह के रसूल जब मदीने में आए तो सीगे उखवत पढ़ाया अल्लाह के रसूल ने। अब क्या जो भी पास बैठा था उससे सीगे उखवत रसूल अल्लाह ने पढ़ाया? तो कहते नहीं, चूंकि वो जमाना था कि जब जंग के लिए सब नहीं जा सकते थे, जब किसी को महाज के लिए जाना पड़ता था, जंग के लिए जाना पड़ता था, तो अगर सब जंग के लिए चले जाए तो माशरती हालात जो है, माशी हालात जो है वो बिल्कुल बिगड़ के रह जाए अगर सब चले जाए तो। हालात का तकाजा ये था कि कुछ जाए और कुछ जो है वो मदीने में रुके रहे। लिहाजा अल्लाह के रसूल ने जिनके अंदर फिक्री इत्तेफाक पाया जाता था, जो लोग एक जैसे होते थे, यानी कि कुछ जंग पे जाते थे तो कुछ मदीने में रहते थे, इन लोगों के दरमियान सीगा उखवत पढ़ाया, ताकि जो जंग के लिए चला जाए तो दूसरा जिसके साथ सीगा उखवत पढ़ाया गया वो मदीने में रह के अपने घर का भी खर्चा निकाले, जो उसका सीगा उखवत वाला भाई है जो गया है जंग पे उसके घर का खर्चा भी पूरा करे। लिहाजा जंगे तबूक जब हुई तो अल्लाह के रसूल ने जंगे तबूक से पहले सीगे उखवत पढ़ाया दो लोगों के दरमियान, जिसमें से एक का नाम था सोहलबा अंसारी और दूसरा नाम था सईद इब्ने अब्दुल रहमान। सईद इब्ने अब्दुल रहमान और सोहलबा अंसारी के दरमियान रसूल अल्लाह ने सीगे उखवत पढ़ाया, यानी एक दूसरे के भाई बना दिए। अब चूंकि जंगे तबूक के लिए जाना था तो सोहलबा अंसारी जो है वो मदीने में रुका रहा और सईद इब्ने अब्दुल रहमान जो था वो जंगे तबूक में चला गया। अब जब सईद इब्ने अब्दुल रहमान जंग पे चला गया, जिहाद पे चला गया, महाज जंग पे चला गया, तो इसके बीवी बच्चों की जरूरत को पूरा करने का काम सोहलबा का था। लिहाजा रोजाना सोहलबा जो है वो सईद इब्ने अब्दुल रहमान के घर जाता था। उसके घर में बीच में एक पर्दा होता था, बीच में बाकायदा दास्तान आए परंगदना का ये वाकया और बिल्कुल लफ्ज ब लफ्ज मफहूम, जब तक हो सके कोई मफहूम तब्दील नहीं होगा, एक पर्दा होता था, किताब का जुमला, मेरा जुमला, एक पर्दा होता था। सोहलबा आता था, पर्दे के पीछे से सवाल पूछता था जो इसका भाई था उसकी जौजा से, बच्चे भी थे, क्या कोई जिंदगी की जरूरत है, और जो भी जरूरत होती थी उसे सोहलबा पूरी करता था। और इस तरह सईद इब्न अब्दुल रहमान जो है वो जंगे तबूक के लिए गया था। एक दिन हुआ ऐसा कि जैसे ही सोहलबा की नजर सईद इब्न अब्दुल रहमान की जौजा पे पड़ गई, जैसे ही अपना जो भाई बनाया था उसकी बीवी पर उसकी नजर पड़ गई, तो सोहलबा की नजर जैसे ही सईद इब्न अब्दुल रहमान की जौजा पे पड़ी, इसने हाथ को आगे बढ़ाया गलत इरादे से। जैसे इसने गलत इरादे से हाथ को आगे बढ़ाया तो सईद इब्न अब्दुल रहमान की जौजा ने गुस्से में डांटते हुए कहा कि ए सोहलबा, तेरा भाई तुझे
इस घर को सौंप के गया है। क्या ये ठीक है कि तू मेरे शौहर जो जिहाद में गए उसकी गैर मौजूदगी में मेरी तरफ गलत नजर डाल के देख? ये तेरे लिए बिल्कुल दुरुस्त नहीं है कि तू अपने भाई की गैर मौजूदगी में उसकी नामुस की तरफ गलत नजर डाल। बस जैसे ही सोहलबा ने ये सुना, ये एक इत्तेफाक था, शैतान का वसवसा था, हवाओ हवस का कब्जा हो गया था कि सोहलबा गलती से एक हाथ उसने बीवी की तरफ बढ़ा दिया, किसी की नामुस की तरफ हाथ बढ़ाया। बस जैसे ही उसने उसकी जौजा से, सईद इब्न अब्दुल रहमान की जौजा से ये बात सुनी, एक मतलब सोहलबा रोने लगा। इतना रोया कि रोते रोते ये मदीना छोड़ के बयाबान की तरफ चला गया। जब जंगे तबूक खत्म हुई, जंगे तबूक जब मुकम्मल हुई और रसूल अल्लाह अपने असहाब के साथ जब मदीने में आए, तो सईद इब्न अब्दुल रहमान अपने घर आके कहता है कि सोहलबा अंसारी नजर नहीं आता है। तो उसकी बीवी ने कहा, वो रोज आता था, हमारी जरूरत को पूरा करता था, जो हमें चाहिए वो लाके देता था, लेकिन एक दिन उसने गलत नजर से मेरी तरफ हाथ बढ़ाया। जब उसने हाथ फैलाया तो मैंने डांटते हुए उससे कहा कि मैंने उसे बहुत डांट दिया और जो बातें बताई थी उसने अपने शौहर से बताई। जब उसने अपने शौहर से बताई तो एक मरतबा इसका शौहर जाता है बयाबान में, कहा कि इसकी बीवी कहती है कि मैंने सुना है कि लोग कहते हैं कि जब से ये हुआ तो सोहलबा जो है वो बयाबान में चला गया है। अब सईद इब्न अब्दुल रहमान जो है वो बयाबान में गया, उसने देखा कि तपती हुई पहाड़ियों के ऊपर गर्म धूप थी और ये धूप में बैठा हुआ रो रहा है, गिड़गिड़ा रहा है, कहता है कि परवरदिगारा मुझे माफ कर दे, रोते हुए गिड़गिड़ा रहा है। और उस मौके पर सईद इब्न अब्दुल रहमान कहता है कि मैं सोहलबा के पास गया और मैंने कहा, सोहलबा तुझसे गलती हो गई, सिर्फ हाथ बढ़ाया था, कोई गुनाह नहीं किया था, इरादा किया, तुझसे गुनाह हो गया, तू तौबा कराए, मैं चाहता हूँ तुझे रसूल अल्लाह के पास ले जाऊं और रसूल अल्लाह तेरे लिए मगफिरत की दुआ करे तो इंशाल्लाह रसूल की बरकत की वजह से खुदा भी तुझे माफ कर देगा। सोहलबा ने कबूल कर लिया। जैसे ही सईद इब्न अब्दुल रहमान सोहलबा को लेके मदीने में आया तो मदीने के लोगों को पता चला कि एक जिहाद पे जाने वाला एक शख्स जिसकी नामूस की तरफ गलत हाथ उठाया इसने, मदीने के लोग इसकी तरफ ऐसी नजर से देख रहे थे कि कोई बहुत बड़ा गुनहगार आ गया। इसकी बेटी एक थी, बेटी ने अपने बाप को देखा तो कहा, बाबा ये कौन सी जिल्लत आपने अपनी गर्दन में डाली है? तो सोहलबा ने सर को झुका के कहा, बेटी ये शैतान था, मुझसे बहुत बुरा काम हो गया, अब मैं तौबा कर रहा हूँ, इस्तग़फ़ार कर रहा हूँ। और इसी हालत में इसको रसूल अल्लाह के पास जो है वो सईद इब्न अब्दुल रहमान लेके आया। अल्लाह के रसूल के पास जाने से पहले उसने, सोहलबा ने आने से पहले सईद इब्न अब्दुल रहमान से कहा, एक काम कर, मैं बड़ा गुनहगार हूँ, मेरे हाथों को बांध दे, मेरे गले में रस्सी डाल ले, मुझे ऐसे लेके जा जैसे कोई गुनहगार को लेके जाते। बस जैसे रसूल अल्लाह के पास उसे लेके गए, कहते जैसे रसूल के पास पहुंचे, रसूल ने कहा कि क्या हुआ? इसने अपनी जबान से पूरा वाक्या सुनाया। सोहलबा ने कहा कि या रसूल अल्लाह, मुझसे इतना बड़ा गुनाह हो गया, मैंने हाथ किसी की नामूस की तरफ आगे बढ़ाया। अल्लाह के रसूल ने ये नहीं कहा, कहते रोते हुए, या रसूल अल्लाह खुदा से दुआ कीजिए, खुदा मुझे माफ कर दे। रसूल अल्लाह कहते, निकल जा यहाँ से, मैं नहीं चाहता, निकल जा यहाँ से। बस जैसे रसूल अल्लाह ने कहा निकल जा यहाँ से, अब गिरिए की आवाज और बुलंद हुई, लेकिन रसूल अल्लाह चाहते कि जब तक वही नाजिल न हो, वमा यंतको अनिल हवा इन हुवा इल्ला वही युहा, जब तक खुदा इसके बारे में कोई फैसला न करे, रसूल अल्लाह ने कहा तो निकल जा। जब ये चला गया, अब पहाड़ियों पे जाके रोता हुआ एक ही दुआ करता है, अब तक तो तौबा ही कर रहा था, इस्तगफार कर रहा था, अब कहता है, माबूद मैं सच्चे दिल से तौबा करता हूँ, अगर तू मुझे माफ कर दे तो अपने हबीब पर वही नाजिल कर ताकि तेरा हबीब मुझे बशारत दे दे, और अगर तू मुझे माफ नहीं करने वाला तो इस जिल्लत के साथ मैं जिंदा रहना नहीं चाहता, आसमान से एक आग को नाजिल कर जो मुझे जला के खाकस्तर कर दे, जो मुझे मार दे, इस जिल्लत को अब मैं बर्दाश्त नहीं कर सकता। बस रोते हुए इससे दुआ मांगी तो आयतुल्ला दस्तगैब शिराजी लिखते हैं कि परवरदिगारे आलम ने उसी मौके पर जिब्राइल को भेजा वही लेके रसूल अल्लाह के पास, ये बशारत देते हुए कि अब सोहलबा की तौबा को खुदा ने कबूल कर लिया है, सच्चे दिल से तौबा
तौबा कर चुका है, मेरे हबीब उसे बशारत दे दो, उसके गुनाहों को हमने माफ कर दिया है। अमीरुल मोमिनीन गए सोहलबा के पास, कहा सोहलबा तुझे बशारत है, वही नाजिल हुई है, तेरे गुनाह को माफ कर दिया गया है। सोहलबा आया और जैसे ही ये आया, वो रात का वक्त था, मदीने में आया और मदीने में आके इसने रसूल अल्लाह के पीछे नमाज ईशा पढ़ी और रसूल अल्लाह के ऊपर तो वही नाजिल हो चुकी है कि हमने इस गुनहगार को माफ कर दिया है, लेकिन अल्लाह के रसूल को तो वो पता था कि इसके गुनाह माफ हो चुके हैं। रसूल अल्लाह के पीछे जब ये नमाज ईशा पढ़ने के लिए खड़ा हुआ तो अल्लाह के रसूल ने बादे सूरे हम्द सूरे तकासुर की तिलावत की, अल्हाकुम अत्तकासुर हत्ता ज़ुरतुमुल मकाबिर कल्ला सौफ तअलमून सुम्मा कल्ला सौफ तअलमून कल्ला लौ तअलमूना इल्मल यकीन लतरबुन्नल जहीम सुम्मा लतरबुन्नहा ऐनल यकीन सुम्मा लतुसअलुन्न यौमइज़िन अनिन नईम। इस सूरे के ऊपर मौलाए कायनात ने नहजुल बलागा में पूरा खुतबा दिया है, माल की कसरत ने तुम्हें गफलत में डाल दिया है, हत्ता ज़ुरतुमुल मकाबिर, ये गफलत का नशा कब तुम्हारे ऊपर से उतरेगा, जब तक तुम्हारी पुश्ते कब्रों से जाके न लग जाए, और फिर पछताने का कोई फायदा नहीं है जब इंसान कब्र में चला जाए। अब यहाँ पे सोहलबा जो तौबा करके आया था, तौबा को खुदा ने कबूल कर लिया था, उसका दिल इतना पाक हो चुका था, इतना साफ हो चुका था, इतना शफाफ हो चुका था, सूरे तकासुर की तासीर इसके दिल पर इतनी हुई, असरात इतने डाले इसके दिल के ऊपर। यहाँ पे नमाज ईशा खत्म हुई, यहाँ पे सोहलबा जो है एक ठंडी आह ली और जिस्म से रूह निकल गई, उसी रात को इसका इंतकाल हो गया। यानी कि सच्ची तौबा मेरी अजीज माए बहने ये हवाओ हवस की परस्ती या ये के हवाओ हवस के जरिए से अपनी ख्वाहिशात की पैरवी करना, ये इंसान को अंजाम को बिगाड़ देता है। दुनिया में तो शायद उसे कुछ मिल जाए, लेकिन मौत को इसकी खराब कर देता है, मौत इसकी बिल्कुल बिगड़ जाती है। इसीलिए मनाजिलुल आखिरा में शेख अब्बास कुम्मी ने कई वजह बताई है खातिमा खराब होने की। इंसान मौत के वक्त कलमा क्यों नहीं पढ़ सकता, कौन कौन सी वजूहत, तो शेख अब्बास कुम्मी ने कई वजह लिखी है, जिसमें से एक वजह उन्होंने ये बताई कि इंसान जब ना महरम की तरफ अट्रैक्ट होगा, जब ना जायज ताल्लुकात कायम करेगा, ये चीज इसकी मौत को बिगाड़ देगी। दुनिया तो दुनिया, मरने के बाद की जिंदगी बिल्कुल बेकार हो गई, इसलिए कि असल दारो मदार खात्मे के ऊपर है। अगर मौत के वक्त कोई कलमा ना पढ़ सके तो गोया समझ लीजिए इबादतों का कोई फायदा नहीं है। तो आइए अजीजों, आज बीबी जहरा के तवस्सुल और बीबी के जरिए से एक ऐसा बीबी का मोजिजा या एक ऐसा बीबी का तवस्सुल जिसके जरिए से इंसान का खात्मा खराब नहीं होता है, ये अमल करने वाला। देखिए अमल के साथ साथ बीबी की जिंदगी की पैरवी भी करनी पड़ेगी, इसीलिए 11वें इमाम ये इरशाद फरमाते हैं, 11वें इमाम कहते हैं कि नहनो हुज्जतुल्लाह अला खल्क़िही, हम कायनात के ऊपर अल्लाह की हुज्जत है, लेकिन हमारी जद्दा फातिमा जहरा, जद्दतुना फातिमतो, हमारी जद्दा फातिमा जहरा जो है वो हुज्जतुना अलैना, ये हमारे ऊपर हुज्जत है, हमारी जद्दा हमारे ऊपर हुज्जत है, हम कायनात पे हुज्जत है। वही शहजादी कौनैन, वसाइलु शिया जिल्द नंबर 4 और सफा नंबर 1021 से लेके 1024, यानी कितने सफे हुए, 4 सफे। वसाइलु शिया की जिल्द नंबर 4 चौथी जिल्द है और 1021 सफे से 1024 सफा, इसके अंदर से मैं 6 हदीसे बीबी फातिमा जहरा के जरिए से 6 हदीसे। सबसे पहली हदीस तो छठे इमाम ये कहते हैं कि रोजाना पढ़ी जाने वाली 1000 रकातों से भी ज्यादा अफजल तस्बीह है फातिमा जहरा। यानी अगर किसी ने एक बार तस्बीह जहरा पढ़ी तो छठे इमाम कहते कि गोया उसने रोजाना 1000 रकातें नमाज पढ़ी। आप सोचिए, है जाहिरन एक छोटा सा विर्द बीबी का, लेकिन इसके बाद दूसरी चीज, छठे इमाम कहते कि तस्बीह जहरा के जरिए से इंसान की आकबत बखैर होती है, अंजाम उसका खैर पे होता है।
जो तस्बीह जहरा की मुदावमत करता है, कंटिन्यूअसली पढ़ता है, ब्रेक नहीं करता बीच में, हमेशा पढ़ता है, जैसे वाजिब नमाजें पढ़ता है, उसकी आकिबत और अंजाम कभी बुरा नहीं होता। छठे इमाम कहते हैं कि हम अपने बच्चों को तालीम देते हैं तस्बीह जहरा की, जैसे नमाजों की तालीम दी जाती है। हम तालीम देते हैं कि नमाजों के बाद तस्बीह जहरा की मुदावमत करें। हम कहते हैं इन्हें कि मुसलसल तस्बीह जनाबे जहरा पढ़े, इसलिए कि जो तस्बीह जहरा पर मुदावमत करेगा, जो हमेशा तस्बीह जहरा पढ़ेगा, उसकी आकिबत कभी बुरी नहीं होगी, उसका अंजाम कभी बुरा नहीं होगा, उसका अंजाम इंशाल्लाह बखैर होगा। फिर इसके बाद तीसरी हदीस, छठे इमाम ये कहते हैं कि जाहिरन तो ये तस्बीह अदद में 100 है, कितने दाने हैं? 100। छठे इमाम कहते हैं जाहिरन तो अदद में ये 100 दाने हैं, लेकिन अगर इसे मीजान में रखा जाए, अगर इसे तराजू में रखा जाए, तो ये 1000 से ज्यादा है, यानी 10 मरतबा मल्टीपल कर दिया इमाम ने। एक तस्बीह पड़ी 100 दाने की, तो गोया उसको आपने 10 से मल्टीपल किया, तो इक्वल हो गया 1000, 1000। मीजान में इसका सवाब 1000 के बराबर है। और इमाम कहते हैं इसी तस्बीह जहरा के जरिए से इंसान के गुनाह माफ कर दिए जाते हैं, गुनाहों की माफी के साथ साथ वो अल्लाह का कुर्ब हासिल कर लेता है। हत्ता के छठे इमाम कहते हैं इससे बेहतर खुदा की कोई और तौसीफ और हमद और सना होती तो अल्लाह के रसूल अपनी बेटी को वही बताते, न कि तस्बीह जहरा। लिहाजा इमाम कहते तस्बीह जहरा से बढ़ के खुदा की कोई सताइश नहीं हो सकती, खुदा की तारीफ नहीं हो सकती, खुदा की हमद और सना बयान नहीं हो सकती। और फिर इसके बाद छठे इमाम कहते हैं, पांचवी हदीस, छठे इमाम कहते हैं कि खुदा कुरान में कहता है वस्कुरुल्लाह कसीरा, कसरत के साथ अल्लाह का जिक्र करो। छठे इमाम कहते हैं ये कसरत से अल्लाह का जिक्र करना यानी क्या? कसरत के साथ जो कोई चाहता है अल्लाह का जिक्र करे, उसे चाहिए तस्बीह जहरा पढ़े। तस्बीह जहरा यानी कसरत से अल्लाह का जिक्र, चूंकि तस्बीह जहरा कभी तादाद में या अदद में कम लगे आपको, लेकिन मीजान में ये बहुत भारी है, ये जिक्र कसीर खुदा का हो जाता है, बहुत ज्यादा जिक्र हो जाता है। और यही तस्बीह फातिमा जहरा, ये बीबी को अल्लाह के रसूल ने कब तालीम फरमाई? शहजादी को अल्लाह के रसूल ने कब तालीम फरमाई? जब बीबी के लिबास गर्दो गुबार से अट जाया करते थे, शहजादी इतना चक्की चलाती थी कि हाथों में छाले पड़ जाते थे, बीबी घर में इतना झाड़ू देती थी कि लिबास गर्द आलूद हो जाता था, शहजादी इतना काम करती थी घर में, इतने कपड़े धोती थी कि शहजादी कौनैन, इन तमाम कामों के बाद जो बीबी की कैफियत होती थी, तो अल्लाह के रसूल के पास जाके अमीरुल मोमिनीन ने कहा कि बीबी आप क्यों नहीं मांगती अपने बाबा के पास एक कनीज का मुतालिबा करे। और उस मौके पर जब बीबी गई थी कनीज का मुतालिबा करने, तो शहजादी कौनैन को अल्लाह के रसूल ने जिस तस्बीह की तालीम की, यही तस्बीह फातिमा जहरा। अब देखिए कितनी आसानी, कितनी आसानी, इसके फायदे मैंने तो सिर्फ चंद बयान किए, इसके अलावा आप अगर वसाइल शिया में देखें तो पूरा बाब है कि शहजादी कौनैन की तस्बीह में क्या क्या फायदे हैं। इसमें रिस्क और वक्त की बरकतें, और यही शहजादी कौनैन का जिक्र। आप देखिए ये वो रसूल की बेटी है कि अगर रसूल अल्लाह ने एक कनीज का इंतजाम कर भी दिया, लोग यही तो कहते हैं ना कि अल्लाह के रसूल ने अगर जहेज का इंतजाम कराया तो अली से कहा अली तुम्हारे पास क्या है? जहेज रसूल अल्लाह ने अपने पैसे से नहीं दिया बीवी को, जहेज कहां से दिया? अमीरुल मोमिनीन से कहा अली तुम्हारे पास क्या है? कहा या रसूल अल्लाह एक घोड़ा है, एक जीरा है और एक तलवार है। अल्लाह के रसूल ने कहा अली तलवार की तो एक जंगजू पहलवान को जरूरत होती है, घोड़ा उसकी सवारी है, जीरा की तुम्हें जरूरत नहीं है, चूंकि तुम बड़े बहादुर और शुजा हो, जीरा को बेच के जो पैसे मिले उससे तुम जहेज की चीजों का इंतजाम करो। यानी असल में जहेज का इंतजाम हुआ था मौला की तरफ से, तो क्यों कमीज के लिए रसूल अल्लाह ने कहा कि रसूल अल्लाह से मांगने के लिए कहा? इस घर में कोई ऐसी वैसी कमीज नहीं चलेगी जिसे रसूल बताए वो कमीज, वरना अली
अपने हाथों से इतने कुएं खोदते थे। आप जब मदीना जाए इंशाल्लाह खुदा सबको ज़ियारत नसीब करे, मौला अपने हाथों से हजारों कुएं खोदे हैं, इतने बहादुर और शुजा। और ये जो कुएं खोद के जो पैसे मिलते थे, बागों में ज़रात करते थे, जो पैसे मिलते थे मौला को मजदूरी के बाद, उसको गरीबों में तकसीम कर देते थे। गरीबों में तकसीम करें तो क्या अपनी बीवी के लिए कनीज का इंतजाम नहीं कर सकते? कहां निजाम रिसालत हमारे घर में चलता है, निजाम विलायत चलता है, ऐसी वैसी कोई कनीज नहीं चलेगी। वो कनीज चले के जो कुरान की जबान में बातें करे, वो कनीज आए जो मारिफत की उस बुलंदी पर हो कि अगर सलमान दर पे आके कहे फिजा जन्नत मुबारक हो, तो फिजा कहे सलमान जन्नत तुझे मुबारक रखो, मैं तो खुद जन्नत में रहती हूँ। इस जन्नत के बाद दूसरी जन्नत का इंसान कैसे तलबगार हो सकता है, जबकि बीबी के घर में फाके होते थे। यही तो है ना जनाब फिजा। लेकिन रसूल अल्लाह से इसलिए कहा कि कोई ऐसी वैसी कनीज नहीं चले जिस जो निजामे रिसालत पे चले, जिसे रसूल इजाजत दे, वो कनीज हमारे घर में आए। और मेरी अजीज माँ बहने, अगर कनीज आई है फिर भी शहजादी कैसे काम करती थी? एक दिन खुद काम करती थी, एक दिन जनाब फिजा काम करती थी, एक दिन शहजादी खुद काम करती थी। जब बीबी की बारी होती थी तो बीबी काम करती थी। कभी बीबी ये पूछती थी फिजा आज आटा गूंदू या मैं रोटी पकाऊं, यानी दोनों मिल के काम करते थे। ये शहजादी कौनैन के घर का तरीका हुआ करता था। और मेरी अजीज माए बहने, यही शहजादी कौनैन घर के काम, औरत ये न कहे कि वाजिब नहीं है हमारे ऊपर, ठीक है वाजिब नहीं है, वाजिब नहीं किया घर के कामों को। अगर आप आयतुल्लाह सिस्तानी का फतवा देखें तो घर के काम औरत पे वाजिब नहीं है, लेकिन आप देखिए घर के कामों का सवाब कितना बताया अल्लाह के रसूल ने, कहा कि अगर कोई औरत 7 दिन अपने घर के काम करे, 7 दिन शौहर की खिदमत करे, उसके लिए जन्नत के 7 दरवाजे खोल दिए जाएंगे, जहन्नम के 7 दरवाजे बंद कर दिए जाएंगे। घर के कामों का अजर व सवाब, एक गिलास सिर्फ पानी पिलाना, सिर्फ एक गिलास कितना सवाब है? 1 साल की इबादत से बेहतर। तो अब औरतें ये न कहें कि औरतों को इतना सवाब बताया तो मर्दों को क्यों नहीं बताया, मर्दों को इससे ज्यादा सवाब बताया, क्योंकि अमीरुल मोमिनीन खुद भी घर में काम करते थे, शहजादी कौनैन का साथ भी देते थे। इसीलिए अल्लाह के रसूल ये इरशाद फरमाते हैं कि तुम में से सबसे बेहतरीन, जब शहजादी ने कहा कि बाबा बेहतरीन औरत, शहजादी का जवाब है तुम में से बेहतरीन औरत वो है जो न किसी नामहरम को देखे, न किसी नामहरम की नजर उस पे पड़े, तो वहीं पर शहजादी ने कहा तुम में से बेहतरीन मर्द वो है कि जिसका अखलाक बहुत अच्छा हो, जो अपने बीवी पर, जो अपनी बीवी पर, खुसूसी लफ्ज है शहजादी का, बीवी का, बीवी के अय्याम चल रहे और बीवी का झूला, जो मर्द सबसे बेहतरीन है, जिसका अखलाक सबसे अच्छा हो, जो अपनी बीवी पर मेहरबानी और शफकत से पेश आता है, सबसे बेहतर है वो मर्द जो बीवी के साथ मेहरबानी से पेश आए, शफकत से पेश आए। जहां पे औरतों को बताया वहां पे मर्दों को भी बताया, तुम्हें कैसे घर में रहना है, कैसे तुम्हें घर के कामों में मदद करना है, तुम्हें घर के अगर हाकिम बनाए तो इसका मतलब ये नहीं है कि तुम इन्हें अपनी गुलामी में रखो, मेहरबानी से पेश आओ, शफकत से पेश आओ। यही शहजादी कौन है मेरी अजीज माए बहने, यकीनन वक्त नहीं है कि इसकी डिटेल में जाए, इंशाल्लाह कल की मजलिस में कुछ और हदीसों पर हम नजर डालेंगे। सीरत शहजादी कौन है, और ये वही रसूल की बेटी अजीजो, एक मिसाल दे के मैं आपको समझाना चाहती हूँ। बादे वफाते रसूल जो जुल्म ढाए बीबी के ऊपर, बस अगर आप ये मिसाल समझ गए तो बहुत रोएंगे। आपके पड़ोस में कोई गैर मजहब का रहता है, दूसरे मजहब का, शिया नहीं है, किसी बच्चे का बाप मर जाए, बच्चा यतीम हो जाए, और आधी रात को आप सो रहे हैं, आपके कानों में किसी के रोने की आवाज आए, ऐसी आवाज आए कि आप नींद से बेदार हो जाए। आप जब बेदार हो जाए तो पूछेंगे कौन रो रहा है, जवाब मिलेगा कि पड़ोस में जो बच्चे यतीम हो गए ना, उस बच्चों को उसका बाप याद आ गया है, ये बच्चे रो रहे हैं। तो मुझे दिल पे हाथ रख के बताना, आप शिकायत करने जाएंगे? नहीं,
आपके सीने में इंसानियत का दिल है, हम भी रोएंगे, आप भी रोएंगे, बच्चा यतीम हुआ है, रोना उसका हक है, रोने से रोका नहीं जाएगा। लेकिन मुसलमान मदीने के कैसे थे, बीबी रोती थी तो बाकायदा मौला से आके शिकायत की, का अली फातिमा से कहो या दिन में रोए या रात में रोए, हमारी नींद में खलल पड़ता है, और कोई रोने वाला भी वक्त मुअय्यन करके रोता है। मुझे नहीं पता मौला ने ये किस दिल से बीबी से आके कहा होगा, क्योंकि अली इतने मेहरबान है, किसी यतीम की आंख में आंसू नहीं देख सकते। मौला ने शहजादी से आके कहा, फातिमा मदीने वाले तुम्हारे रोने की शिकायत करते हैं। फातिमा मदीने वाले कहते, या दिन में रो या रात को रोया करो। और मेरी बीबी ने बड़ा अजीब जवाब दिया, शहजादी ने कहा, अबुल हसन मदीने वालों से कह दो अब रसूल की बेटी इन्हें ज्यादा नहीं सताएगी, अब रसूल की बेटी ज्यादा दिनों की मेहमान नहीं है। अजीजो, क्या मदीने वालों को नहीं पता था, जब रसूल का आखिरी वक्त था तो बीबी मुस्कुराई, और लोगों ने पूछा था क्यों बेटी मुस्कुराई जबकि बाप से बड़ी मोहब्बत थी। का बाप ने कहा, फातिमा पंजतन में सबसे पहले तुम मुझसे आके मिलोगी। मदीने वालों कुछ दिन सब्र कर लेते, रसूल की बेटी को रो लेने देते बाबा, अगर कुछ दिनों की बात थी तो रसूल की बेटी के रोने पर पाबंदी लगाई, और रसूल की बेटी फिर क्या करती थी, शहजादी मदीने से बाहर जाती थी, और मदीने से बाहर जाके अपने बच्चों को लेके जाती थी, और मदीने से बाहर जाके रोती थी। जब शाम होती थी तो बीबी घर पलट के आती थी, और बीबी की हालत क्या होती थी, कमर झुकी हुई, सर पे पट्टी बंधी हुई, एक हाथ में असा का सहारा, दूसरा हाथ अपनी कमर पे रखे हुए, बड़ी मुश्किल से चलती थी बीबी। रोने वाली माँ बहने मुसल्ले पर जाती थी तो दीवार का सहारा लेके खड़ी हो जाती थी, लेकिन रोने वाली माँ बहने रसूल की बेटी, ये वो मजलिस है जो मजलिस पढ़ने वाली भी मासूम और सुनने वाले भी मासूम। बीबी मजलिस क्या पढ़ती थी, सुब्बत अलैया मसाइब नवन्नहा, सुब्बत अलल अय्याम सिर न लिया। बाबा आपके बाद वो जुल्म ढाए गए, वो मजालिम ढाए गए, दिनों पर पढ़ते तो रात की तारीकी में बदल जाते, और बीबी जब शाम होती घर पलट के आती। एक दिन ऐसा हुआ, मौला ने पूछा, फातिमा ये चेहरा झुलसा हुआ, हाथ सुर्ख है, शहजादी ये क्या हालत है, मैं जो देख रहा। शहजादी ने कहा, अबुल हसन जिस दरख्त के नीचे बैठ के बाबा को रोती थी ना, आज लोगों ने वो दरख्त काट दिया, धूप में बैठ के फातिमा बाबा को रोती रही। और रोने वाली माँ बहने, दुनिया का कोई भी शहर, खुदा सुहागों के साए सलामत रखे, दुनिया का कोई शोहर बीवी के रोने के लिए घर नहीं बनाता, सहूलत के लिए घर बनाता है। लेकिन हाय मेरा मौला कितना मजलूम, एक हुजरा तामीर कराया जिसका नाम बैतुल हुज्न रखा गया। कहा, फातिमा अब जब पापा पे रोने का दिल चाहे तो इस हुजरे में जाके रो लेना। और रसूल की बेटी ने अपनी पसलियों पे हाथ रखा, और ये कहते हुए हुजरे में दाखिल हुई। अबुल हसन जब बाबा से मुलाकात करूंगी ना, सबसे पहले यही शिकायत करूंगी। मैंने सोचा शायद बीबी कहे, सबसे पहले यही कहूंगी, बाबा पसलियों को तोड़ दिया, बाबा मेरे दरवाजे को जला दिया, बाबा मेरे एक बच्चे को दुनिया में आने से पहले शहीद कर दिया। लेकिन नहीं अजीजों, जो रूहानी अजीयत थी बीबी के लिए, सबसे पहले यही शिकायत करूंगी। बीबी ने कहा, अबुल हसन सबसे पहले बाबा से यही शिकायत करूंगी, बाबा इस उम्मत ने एक बेटी को बाप पे रोने भी नहीं दिया। रोने वाली माँ बहने, मैं कहूँ शहजादी मदीने में पाबंदी थी, मदीने से बाहर जाके रोती थी, धूप में बैठ के रोई तो मौला ने हुजरा तामीर करा दिया। लेकिन हाय करबला में हुसैन की लाडली बेटी सकीना यतीम हुई तो
कहा, आप जानते शाम में दो कैदखाने हैं, एक उमूमी कैदखाना, एक खुसूसी कैदखाना। वो कैदखाना जिसमें सब कैदी साथ में थे, दूसरा कैदखाना सात दरवाजों वाला जिंदा। एक दरवाजा खुलता था तय खाने में जिंदा, सात दरवाजों वाला जिंदा। रोते जाइए, खुदा सबको ज़ियारत नसीब करे। चार साल के बच्चे की गोदियों में भी औलाद है ना। चार साल का बच्चा माँ के पहलू में सोने का आदी होता है, माँ की गोद में बच्चा लेटता है। लेकिन हाय सकीना, एक दरवाजा खोला, सकीना को लेके मेरा चौथा इमाम पहुंचा। बच्ची कहती है, भैया परवरदिगारा तुझे वास्ता मोहम्मद और आले मोहम्मद का, करबला के तमाम मजालिम का इंतकाम लेने, खुसूसन टूटी हुई जन्नतुल बकी को मकबरे में तब्दील करने, अपनी आखिरी हुज्जत के जहूर में ताजील फरमा। बस अजीजो, काफी देर से आप रो रहे हैं, चंद जुमले मसाइब के दुआ की कबूलियत के लिए जो जो शाम नहीं गया है, बस बीबी जहरा उसकी पोती की कब्र की जियारत हम सबको नसीब करे। अजीजो, जो शाम जाके आए उन्होंने बताया कब्र सकीना पर, बीबी की कब्र पे मन्नतें बहुत जल्दी पूरी होती है। लोग आके मन्नतें चढ़ाते हैं, मन्नतें बढ़ाते हैं। आप जानते किस चीज की मन्नतें रखी जाती है? कब्रे सकीना पर खिलौने चढ़ाए जाते हैं, कोशवारे चढ़ाए जाते हैं, चादरें छोटी छोटी रखी जाती है। जब मैंने सुना कि जाहिर वहां पे खिलौनों की मन्नत रखते हैं, मैंने कहा बीबी, चार साल की बच्ची तो खिलौनों से खेलने की उम्र होती है, बीबी तेरी उम्र तो कई खाने में गुजरेगी। हाय फातिमा ज़हरा की बेटी मोहम्मद और आले मोहम्मद के सदके में हाजरीन मजलिस, खुसूसन बानिया मजलिस, इनकी हर एक दिली जायज तमन्नाओं को पूरा फरमा।
मोहम्मद और आले मोहम्मद के सदके में माबूद तमाम मरहूमिन की मगफिरत फरमा, उन्हें जवार मासूमिन में जगह इनायत फरमा। रब्बना तकब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउन अलीम।